हाय गाइस, मेरा नाम है तारचंद चावला। अजमेर राजस्थान गोट फार्म। अजमेर से हमारा फार्म है 27 किलोमीटर दूरी पर पीक गांव के अंदर है। जो हमारे चैनल पर जो नए हैं वो लाइक कर देना और लाल रंग का सब्सक्राइब दिख रहा है वो क्लिक कर देना और घंटी को भी उंगली लग देना, क्योंकि आगे से नोटिस वीडियो लेकर आऊँगा तो जल्दी आपके पास में आ जाए। तो अभी मैं आपको फार्म दिखा देता हूँ हमारा। तो अभी चलते हैं गोट फार्म पर। ये अभी गाड़ी बम्बई के लिए रवाना हो रही है। तो अभी ये गाड़ी बम्बई जा रही है। तो ये अभी बकरे दिखाई दे रहा है आपको। ये पूरे बकरे लोड हो रहे हैं बम्बई के लिए। 3 गाड़ी है ये गाड़ी। अभी इसमें घास डालेंगे तो बकरे की क्या पैर पे लगे नहीं, ऐसे बकरा खड़ा रहता है। तो इसके अंदर घास डालेंगे। अभी खाली गाड़ी है, इसके लोड कराएंगे बकरे को। यदि देख सकते हैं बकरे हैं खड़े हैं। ये गाड़ी अभी लोड हो रही है। बकरे ऊपर पार्टीशन में डाल रहे हैं। छोटे बच्चे ऊपर पार्टीशन में रहते हैं, नीचे भारी बकरे आते हैं इसलिए। तो आप देख सकते हो कैसे भरते हैं बकरे को। देख सकते हैं स्लो मोशन में पूरा खड़ा हुआ है। तो ये बम्बई जा रही है अभी गाड़ी। अभी 3-4 दिन का वीडियो है। जब कुर्बानी के बकरे थे ना देवनार, ये बकरे देवनार के लिए लोड हो रहे हैं। आप देख सकते हो बकरे भराए जाते हैं। पूरा वीडियो देखना भाई। आप देख सकते हो मेरे भाई, सिरोही, सोजत, गुजरी, ये 3 ब्रीड जा रही है हमारी देवनार। बहुत अच्छी क्वालिटी है। ये करीबन 300 बकरा भराए जाते हैं। 300 बकरा भरा रहे हैं। ये सिरोही बकरा है। करीबन बताया था आपको 300 बकरे जा रहे हैं। तो करीबन 120 बकरे का अलग लोड है, भारी बकरे का अलग लोड है, वैसे है। तो पूरा वीडियो बता रहा हूँ आपको मैं। तो हमारे चैनल पर जो नए हैं वो लाइक कर देना और लाल रंग का सब्सक्राइब दिख रहा है वह उसे क्लिक कर देना, घंटी को भी उंगली लग देना, क्योंकि आगे से नोटिस वीडियो लेकर आऊँगा तो आपके पास जल्दी आ जाए। तो मेरा वीडियो लास्ट तक वॉच करना मेरे भाई। तो अभी ये देवनार के लिए लोड हो गई है। तो ये हमारे पीक गांव से शुरू होती है रोड, फिर से अजमेर की ओर तरफ जाएगी। आप देख सकते हो हमारा नज़ारा पीक का। आपको हमारे पास में कट्टू बकरे भी मिल जाएंगे, मेल फीमेल सब मिल जाएंगे। गुजरी, सोजत, बिट्टल सब माल मिल जाते हैं। हम आ गए हैं मोड़ासर। ऐसे बकरे को थोड़ा रुकाया जाता है। बकरा थकान महसूस ना हो इसलिए चराया भी जाता है। चराते हैं, पानी पिलाते हैं, सब करते हैं इधर। तो ये मोड़ासर है। मोड़ासर से वापस लौट कर है बम्बई के लिए रवानी। तो मोड़ासर से वापस लोड हो रहे बकरे, आप देख सकते हो भाई। तो अब गाड़ी को भरा दी हमने, वापस रवाना भी कर दी है बम्बई के लिए। देख सकते हो भाई, तीनों गाड़ी साथ में नहीं है। तो एक गाड़ी में हम आ गए हैं बम्बई। अब बम्बई के अंदर हमारा भाड़ा भी मिल चुका है। धक्के पर गाड़ी भी उतार दी हमने। तो ये हमारा भाड़ा है। देखो बहुत कस्टमर भी दिखाई दे रहे हैं, बकरे भी है। तो ये बम्बई आ चुकी है गाड़ी हमारी। जो हमारे चैनल पर जो नए हैं वो लाइक कर देना और लाल रंग का सब्सक्राइब दिख रहा है उसे क्लिक कर देना, घंटी को भी उंगली लग देना, क्योंकि आगे से नोटिस वीडियो लेकर आऊँगा तो जल्दी आपके पास में आ जाए। अभी ये चलो भी हो गई है, मॉर्निंग के टाइम पर ये वीडियो देख सकते हो मेरे भाई। भाई हमारा इतना ही वीडियो है, लास्ट तक वॉच करने के लिए मेरे भाई थैंक यू मेरे भाई। इतना ही वीडियो हमारा।
तो हमारे जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब लाइक दोनों कर दो, घंटी को भी मूल्य लग दो मेरे भाई। थैंक यू।